और अब रुख कर लेते हैं एक बड़ी खबर का। बड़ी खबर मध्य प्रदेश से आ रही है, जहां पर जहरीले कफ सिरप को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है। आरोपी रंगनाथ गोविंदन को छिंदवाड़ा ले आएगी एसआईटी। सुबह छिंदवाड़ा लेकर पहुंचेगी एसआईटी। कल चेन्नई से यह आरोपी गिरफ्तार हुआ है। तो जहरीले कफ सिरप से मौतों पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है। मध्य प्रदेश में 23 और राजस्थान में 3 बच्चों की मौत हो चुकी है और इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है। याचिकाकर्ता ने सीबीआई से जांच कराने की मांग की है। कफ सिरप मामले में एक बड़ा अपडेट सामने आ रहा है, जहां पर 23 बच्चों के मौत के बाद अब सुप्रीम कोर्ट में आज इस मामले पर सुनवाई होनी है। और एक बड़ी खबर आपको बता दें, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में जहरीले कफ सिरप से एक और बच्चे ने दम तोड़ दिया है। छिंदवाड़ा में अब तक 21 बच्चों की मौत हो चुकी है, जबकि पूरे प्रदेश में मृतकों का आंकड़ा अब 24 तक पहुंच चुका है।